भाइयों, होप करता हूँ आप सब ठीक ही होंगे। आज हमने शॉप से लीव रखी है अपनी बाइक को सर्विस करने के लिए। काफ़ी टाइम से हमने इसको सर्विस नहीं की है और हमें टाइम भी नहीं मिलता है। आज हमने अपने बाइक की सर्विस करेंगे, इंजन ऑयल चेंज करेंगे, एयर फ़िल्टर साफ़ करेंगे इसका, और इसका ऑयल फ़िल्टर हम साफ़ करेंगे। अगर मिल गया यहाँ पे तो हम चेंज ही कर देंगे। खैर इसके थोड़े पार्ट मुश्किल मिलते हैं यहाँ कश्मीर में, हमें दिल्ली से ऑर्डर करने पड़ते हैं। इसका ऑयल हमने मंगाया, वहाँ से इसका ऑयल आया है। अब हम बाइक को ऑयल चेंज करेंगे, एयर फ़िल्टर साफ़ करेंगे और ऑयल फ़िल्टर्स का हम साफ़ करेंगे। आप वीडियो में बने रहिए और वीडियो इसका एयर फ़िल्टर हम बाहर निकालेंगे। एयर फ़िल्टर के अंदर भी हल्का हल्का सा ऑयल आया हुआ है इसका। ये आप देख सकते हो इसमें कितनी डस्ट है, ये आप देख सकते हो। इससे गाड़ी दम करती है, जब हम पिकअप खींचते हैं तो गाड़ी जो है मिसिंग मारती है। इसको हम अच्छे से साफ़ करेंगे। इसमें भी अंदर कचरा आया हुआ है, इसको हम क्लीन करेंगे। ये बहुत कचरा है इसके अंदर, ये हम पूरा फिनिश करेंगे इसको। और इसका ऑयल भी हम चेंज करेंगे। आप हमारी वीडियो में बने रहिए, वीडियो एंजॉय करिए हमारी। अब हम इसकी साइड पैनल की फिटिंग ऑयल निकालेंगे। इसका जो ये नट होता है, ये मैग्नेट वाला नट होता है, जिसे कोई
कचरा होता है तो वो ये अपने ऊपर चिपका लेता है उसको, इंजन में दिक्कत नहीं आने देता है। तो हर गाड़ी की अपनी अपनी एक खूबी होती है। ये बाइक मुझे बहुत अच्छी लगी, साउंड के मामले में भी बहुत अच्छी है बाइक ये, और बहुत स्मूथ चलती है। अगर कोई इंसान छोटे बजट में बाइक लाना चाहता है तो मैं यही चाहूँगा कि वो बेनेली 302R लेकर आए, या इसके 3-4 मॉडल और हैं वो लेकर आए। इसका एवरेज भी अच्छा है, 23-24 तक ये दे देती है, और साउंड 4 सिलेंडर के हैं जबकि 2 सिलेंडर बाइक है ये। अभी इसका ऑयल हमारा ख़राब नहीं हुआ था, फिर भी हम इसको चेंज कर देंगे। ये आप देख सकते हो, ये हमारा लाल ऑयल है बिल्कुल। ऑयल बिल्कुल ठीक है, मगर इसको टाइम हो गया ऑयल चेंज करे हुए, ऑयल भी गंदा हो जाता है, इसलिए हम इसको चेंज कर देंगे। इसमें 2700 ml ऑयल जाता है। ये मैग्नेटिक नट होता है ये। इसमें मैग्नेट होती है नट के अंदर, जो कचरा होता है या जो लोहा होता है वो सारा ये अपने ऊपर चिपका लेता है। इसका हम ऑयल फिल्टर खोलेंगे। ऑयल हमारा बिल्कुल साफ़ है, ये देख सकते हो। ये बस ये गाड़ी हमने कम चलाई है और इसको टाइम हो गया खड़े खड़े, तकरीबन मेरे लगभग समथिंग मैंने इसको 1000 किलोमीटर चलाई होगी, 1000 से 1200 किलोमीटर। हम इसका अब एयर फिल्टर साफ़ करेंगे। इसमें थोड़ी थोड़ी मिट्टी है और इसमें हल्का सा ऑयल आया है जो हवा मारने से भी साफ़ नहीं होगा, इसलिए हम इसको स्प्रे करेंगे। ये पूरा क्लीन हो जाएगा इससे। ये पूरा क्लीन हो जाएगा, इसमें से सारा कचरा बाहर निकल जाएगा। अब इसको हम हवा का प्रेशर मारेंगे थोड़ी देर के बाद। इसको हमने ऑयल कर दिया है, स्प्रे को हमने मार दी है। ये देखो कैसे गंदगी इसमें निकल रही है। ये देखो कितना साफ़ हो गया, वाइट हो गया बिल्कुल, इसे कंपनी से लाया था हमने ये। अभी थोड़ी देर हम इसको रखा रहने देंगे, जो इसमें कचरा है वो सारा ऊपर आ जाएगा। उसके बाद हम इसको ब्रश से साफ़ कर देंगे। अब इसका हम एयर फिल्टर ब्रश से साफ़ कर रहे हैं। एयर फिल्टर के अंदर बहुत ज़्यादा ऑयल निकला है। ये आप देख सकते हो, ये हमने पूरा साफ़ कर दिया है। ये आर पार भी दिखाई देगा, इसमें से जाली बिल्कुल साफ़ दिखाई देगी आपको आर पार। ये आप देख सकते हो, ये पूरा क्लीन हो चुका है। अब इसको हम हवा का प्रेशर मारेंगे और उसके बाद इसको साफ़ करेंगे। साफ़ करने के बाद इसको हम गाड़ी में फिर फिट कर देंगे। ये पूरा क्लीन हो गया।
अब हमें चेंज करने की भी कोई ज़रूरत नहीं है एयर फ़िल्टर को।
हम गाड़ी के अंदर ख़त्म हो चुका है। हमने ऑयल फ़िल्टर इसका अपना लगा दिया, क्योंकि अभी 1 मंथ पहले ही मैंने इसे चेंज किया था, उसको मैंने ठीक करके लगा दिया। एयर फ़िल्टर हमें यहाँ मिला नहीं बाइक का, और ऑयल हमने आपके सामने इसको चेंज किया है। आप वीडियो को हमारी एंजॉय कीजिए। हमारा काम आपको कैसा लगता है आप हमें कमेंट करके बताएं। एग्जॉस्ट साउंड सुनाते हैं बाइक के, कितने प्यारे हैं, आप सुन सकते हो, आ जाइए। आप हमारे साउंड सुन सकते हैं बाइक के। अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आए तो हमारी वीडियो को लाइक से सब्सक्राइब करना, और हमारी कोई गलती हो तो कमेंट्स करके हमें बताना, हम उस गलती को सुधारेंगे। और हमारे चैनल को लाइक से सब्सक्राइब करना। अस्सलाम वालेकुम।